Cino aja. Cino tuh. Ibu. Dinner. और यहाँ पे हम छाछ पीने वाले हैं रात को। गुड नाइट। वेलकम बैक एवरीवन। आई होप यू गाइज आर डूइंग गुड। सुबह के बज रहे हैं 3। अभी मैं सोने वाली हूँ क्योंकि आज मैं 4 सेक्टर्स करके आई हूँ। 4 सेक्टर्स से मेरा मतलब है कि यहाँ से दिल्ली से मैं लखनऊ, लखनऊ से दिल्ली, दिल्ली से विशाखापट्टनम और विशाखापट्टनम से दिल्ली ऑपरेट करके आई हूँ। तो 1:45 के आसपास आ गई थी यहाँ पे एंड देन फ्रेशन अप होके खाना वाना खा के एक मूवी भी ख़त्म कर ली जो कि मैंने इनकम्प्लीट छोड़ दी थी। एंड नाउ आई एम अबाउट टू स्लीप बिकॉज आई एम टायर्ड एंड इट्स टाइम टू गो टू बेड क्योंकि मेरा परसों फिर से अर्ली मॉर्निंग फ़्लाइट होने वाला, तो बिल्कुल टाइम नहीं मिलेगा। एंड बिफोर आई स्टार्ट द ब्लॉग आई जस्ट वांट टू अपोलोजाइज़ क्योंकि पिछले ब्लॉग में मैंने बोला था कि आई एम गोना शेयर अ सरप्राइज़, जो कि उसके बाद मैं बिल्कुल गायब ही हो गई थी क्योंकि यू नो आई वाज ऑक्यूपाइड विद ऑल द स्टफ्स लाइक रिलोकेशन। पहले मेरा बेस चेन्नई था और अब मैं दिल्ली आ गई हूँ, तो यही सरप्राइज़ था क्योंकि यू नो आई वाज वेटिंग फॉर द ट्रांसफ़र सिंस सो लॉन्ग एंड आई फाइनली गॉट इट and I was happy and I wanted to share the good news with you but didn't get the chance to shoot a vlog. बीच में काफ़ी बार ट्राई भी करा था मैंने, काफ़ी सारे क्लिप्स लिए थे but I don't know, I didn't get the time to make a complete video. तो आज मैंने सोचा कि क्यों ना you know let's do it randomly, ऐसे सोचा। आज का vlog एक random vlog होने वाला है जहाँ पे I'll show you कि what happens after the flight, what do we do, life of a cabin crew behind the scenes. अभी के लिए अलविदा, good night and thank you for all the love always. See ya. Good night. Good morning. वैसे तो good afternoon हो रहा है, दोपहर के 12 बज रहे हैं and just woke up right now. तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही थी शाम को, I mean गला ख़राब हो रहा था एंड देन नाउ इट्स वर्स आई गेस। सो गर्म पानी पीने वाली हूँ मैं गले के लिए। वी आर गोना स्टार्ट आवर डे। आज का प्लान तो कुछ है नहीं, वैसे पूरा दिन है मेरे पास और कल मेरा अर्ली मॉर्निंग फ़्लाइट होने वाला है, तो देखते हैं क्या करते हैं। खाना वाना बनाते हैं। मेरी रूममेट अभी फ़्लाइट के लिए गई हुई है, जैसे मैं आई थी वो पुल आउट हो गई थी और अब वो 4 सेक्टर्स करके करीब 5 या 6 बजे आएगी शाम के। तो यस, स्टार्ट द व्लॉग। लेट्स प्रिपेयर। चॉपिंग इज डन। Koksila. Kaya yan pa rin. आज हम कहाँ जा रहे हैं? कोक्सिक। Koksik 통독 러. 이것도 싸. सीधा। कैसा लगा? रोने लगी थी। मैं तो रोने लगी। इमोशनल हो चुका है। आज मेरी तबीयत बिल्कुल ख़राब हो गई है। आज
बॉडी पेन कर रहा है मेरा, कल नहीं जा पाओगे। बेचारी बहुत काम करती है। ओह माय गॉड। स्ट्रीट्स वॉक, सॉरी, गॉड ब्लेस मी। अभी कहाँ जाना है? मुझे पिज़्ज़ा खाना है। बड़े दिनों से बताया जा रहा है मुझे पिज़्ज़ा खाना है। तो मैं कल नहीं जाने का सोच रही हूँ क्योंकि कल के फ्लाइट के बाद पता नहीं अजीब सा फील हो रहा है, बीमार सा ना, थकावट सा। मत जाओ। We are waiting for a pizza. ये पिज़्ज़ा आ गया। यो, अभी हम कहाँ जा रहे हैं? घर जा रहे हैं। दोस्त डर गई। कौन डरा? डर गई बच्ची, डर गई। अभी हम घर वापस जा रहे हैं। अब आज का दिन यही समाप्त होता है। कल फ्लाइट है, अभी जाके सोना है ना। जोर से जय माता दी। वेलकम बैक। फाइनली हम घर आ गए हैं और अब मैं सोने जा रही थी क्योंकि मुझे लग रहा है कि मेरी तबीयत ख़राब होने वाली है, जो कि ऑलरेडी है। तो यही था आज का दिन हमारा, कुछ स्पेशल नहीं था, बट देन जस्ट अ नॉर्मल डे। एंड बिफोर आई गो एंड एंड दिस वीडियो, just want to thank everyone for just sticking around, even though I don't post regular videos. But then as promised, I'm gonna deliver more vlogs. So till then, please take care of yourselves. A lot of you guys were asking me to make a video on my experience as a cabin crew. So I think I'm gonna make one vlog on that. And if you want more videos related to cabin crew, then I'll make sure I make such kind of videos. Yes, so finally I'm gonna go. Take care, bye bye, see you in the next vlog. Take care.